الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. سورة يونس کی آیت نمبر 71 سے لے کر کے آیت نمبر 74 آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. انہی آیات کا انشاءاللہ آج ہم دراسہ کریں گے, اور دراسہ سے پہلے جو پچھلی آیات گزر چکی ہیں ان کی مناسبت معلوم کر لیتے ہیں. پچھلی آیات میں جو واقعہ چل رہا تھا, جو تذکرہ چل رہا تھا, وہ اللہ تبارک و تعالی نے پہلے کافروں کا ذکر کیا, ان کی سرکشیوں کا ذکر کیا, ان کے عناد کا ذکر کیا, اس کے بعد مومنین کا تذکرہ کیا, مومنین کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں تیار کر کے رکھی ہیں اس کا تذکرہ کیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقلی دلائل دیے کفار کو اپنی وحدانیت کی, اپنی للہیت کی, اپنی الوہیت کی, اپنی خالقیت کی, کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی رات کو باعث سکون تمہارے لیے بناتا ہے, دن کو باعث کسب رزق بناتا ہے, اور تم مانتے ہو اس چیز کو کہ اس کے علاوہ کوئی دوسری ذات نہیں ہے جو اس پر قادر ہو, تو اس کے باوجود تم لوگ اپنے عقل کا استعمال نہیں کرتے ہو, اور اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ عبادت میں کسی دوسرے کو شریک ٹھہرا لیتے ہو. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک حقیقت واضح کی کہ تم لوگ یہ کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اس سسٹم کو چلانے کے لیے, اس نظام کو چلانے کے لیے اپنا کوئی وارث بنا رکھا ہے, کوئی لڑکا اپنے لیے منتخب کر رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کیا کہ در حقیقت لڑکے یا وارث کا سہارا اس کو ہوتا ہے جو سہارے کا محتاج ہو. اللہ تعالیٰ سہارے کا محتاج نہیں ہے, ساری چیزیں اسی کی ملکیت میں ہیں, تو پھر کسی کو اپنا وارث کیوں بنائے گا؟ یا لڑکے کی چاہت اس شخص کو ہوتی ہے جو چاہتا ہے کہ اس کی وراثت اس کے مرنے کے بعد لڑکوں تک منتقل ہو جائے, دوسرے لوگوں تک نہ پہنچنے پائے. تو اللہ تعالیٰ کبھی فنا تو ہونے والا نہیں ہے کہ اسے ڈر ہو کہ اس کی وراثت کا کیا ہوگا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی لڑکا بنا رکھا ہے اپنے لیے, کوئی وارث بنا رکھا ہے, تو کیا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے اس پر؟ کوئی دلیل نہیں ہے, صرف تم ظن اور تخمین سے کام لیتے ہو اور تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولتے ہو. تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جو جھوٹ بولتے ہیں وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. پھر سامع کے ذہن میں ایک اشکال پیدا ہو سکتا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولنے والے کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, تو پھر یہ کفار و مشرکین کو اللہ تعالیٰ دولت سے کیوں مالا مال کرتے ہیں, کیوں ان کو بے نیازی عطا کرتے ہیں, کیوں ان کے حق میں امیری دیتے ہیں؟ وہیں پہ ایک مسلمان بندہ جو اللہ تعالیٰ کا متقی بندہ ہے وہ فقر و فاقہ میں مبتلا رہتا ہے, اور دوسری طرف جو اس کا سرکش بندہ ہے وہ آرام سے زندگی گزارتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس اشکال کا جواب دیا
कि देखो ये दुनिया की जिंदगी है, दुनिया की जिंदगी को गुजारने के लिए हमने चंद असबाब मुतय्यन किए हैं, चंद वसाइल मुअय्यन किए हैं। जो शख्स या जो कौम भी उन असबाब को, उन वसाइल को अपनाएगी, वह कौम तरक्की करेगी बगैर किसी तफरीक के, चाहे वो मोमिन हो चाहे काफिर हो। लेकिन ये तरक्की कब तक है? दुनिया की जिंदगी सिर्फ मताउन कलील, मताउन फिर दुनिया, ये सिर्फ दुनिया की जिंदगी है और दुनिया की जिंदगी बहुत मुख्तसर है। इसके बाद जब वो लोग मजा कर लेंगे, कुफार अपनी अपने कुफर में और अपनी दलालत में रह करके दुनियावी जिंदगी से फायदा उठाएंगे, तो एक दिन ऐसा आएगा कि उनको मौत आएगी, फिर वो मेरे पास लौटाए जाएंगे, तो मैं उनको शदीद अदाब से दो चार करूँगा। फिर उस वक्त वो लोग देखेंगे कि कौन कामयाब है कौन कामयाब नहीं है। अब इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ अंबिया कराम और उनकी कौमों का तस्करा किया है, जैसे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बना करके भेजे गए अपनी कौम में, वैसे ही कुछ अंबिया कराम का तस्करा किया जो नबी बना करके अपने कौम में भेजे गए। उन नबियों की चाहत क्या थी अपने कौम से, कौम से मुतालबा क्या था, और फिर कौम ने उन नबियों के साथ रवैया क्या इख्तियार किया, क्या उसलूब अपनाया उनकी दावत के तई, और जो उसलूब अपनाया उसका अंजाम क्या हुआ। तो ये सुनने इलाहिया है, अल्लाह ताला ने अंबिया को भेजा हर एक कौम में, नबी ने दावत दी। उस नबी की कभी ये ख्वाहिश नहीं थी कि मुझे सरदारी अता की जाए, मुझे मालो दौलत अता किया जाए, या मुझे खूबसूरत हसीनाओं से शादी मेरी करवाई जाए, कभी ये ख्वाहिश नहीं थी। ख्वाहिश सिर्फ यही थी कि अल्लाह ताला की जो दावत की जिम्मेदारी उनके ऊपर दी गई है, उस जिम्मेदारी को लोगों तक पहुँचा दे। लेकिन कौमों ने जो किया उन अंबिया के साथ, बाज़ लोग जो अक्लमंद थे वो ईमान लेकर के आए नबी पर, लेकिन बाज़ लोग जो सरकश थे वो नबी की तकदीब किए, उनकी रिसालत की तकदीब की और उनको तकलीफें पहुँचाई। इसका नतीजा क्या निकला? अल्लाह ताला ने उन लोगों को जो अंबिया पे ईमान लाए उनको नजात दी अदाबों से, दुनिया में अदाब नाजिल किया, उन अदाबों से उनको नजात दिया। लेकिन जो लोग अंबिया की तकदीब किए, रिसालत की तकदीब किए, खुदाई तालीमात से एराद किया, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने दुनिया में सख्त अदाब से दोचार किया। तो वही तस्करा चल रहा है। सबसे पहले जिक्र किया हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का। आप लोग जानते होंगे कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अबुल बशर अस्सानी कहा जाता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद मुअर्रिखीन का ये भी एक मतलब नुक्ता नज़र है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में भेजे गए उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने तक अल्लाह ताला के साथ शिर्क नहीं हुआ इबादत में। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ही ने शिर्क की इब्तिदा की, ये कुछ मुफस्सरीन और मुअर्रिखीन का ख्याल है। यानी शिर्क की इब्तिदा हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम से ही हुई। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक लंबी उम्र दी थी अपनी कौम में दावत और इरशाद के लिए, और सूरह नूह के नाम से कुरान मजीद में मुकम्मल एक सूरा है जिसमें नूह अलैहिस्सलाम की दावत और नूह अलैहिस्सलाम के जज्बे दावत को बयान किया गया है, और उनकी कौम के रवैये को, नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो उन्होंने किया उसका भी तज़किरा आया है। तो नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं वतलु अलैहिम नबअ नूह, नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा आप इनको पढ़ करके सुनाइए, नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े का तज़किरा कीजिए। जाहिर सी बात है नूह अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से बहुत पहले है। उस वक्त जब नूह अलैहिस्सलाम जिंदा थे कोई ऐसा वसीला नहीं था कि उसकी वीडियोग्राफी की जा सके, फ़ोटो शूट किया जा सके, या फिर उसको तहरीरी शक्ल दी जाए, तारीख की शक्ल दी जाए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बाद के हैं नूह अलैहिस्सलाम के बाद, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बग़ैर किसी वसीला के अपनाए हुए कैसे नूह अलैहिस्सलाम के वाक़े का तذکرہ कर रहे हैं। ये भी कुरान की हक्कानियत और कुरान की मिसदाकियत की एक वाज़ह दलील है कि नूह अलैहिस्सलाम जो इतना पहले गुजर चुके हैं, उनकी कौम इतना पहले गुजर चुकी है, वह बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला रहे हैं जिन्होंने किसी मदरसे में तालीम हासिल नहीं की, कोई तारीख की किताब नहीं पढ़ी। तो ये बातें उनको कहाँ से मालूम हो रही हैं, और ऐसी बातें हैं जो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है, हकीकत के ख़िलाफ़ नहीं है। ये बातें इनको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मालूम हो रही हैं,
लिहाजा जिस कुरान में नूह अलैहिस्सलाम के बारे में खबर दिया जा रहा है वो कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं, अल्लाह ताला का कलाम है। वतलु अलैहिम नबअ नूहिन, ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनके सामने नूह अलैहिस्सलाम के अजीम वाकया की तलावत कीजिए। नबा कहा जाता है बहुत बड़ी खबर को। क्या था? इद काला लिकौमिही, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, इन कान कबुर अलैकुम मकामी, अगर तुम लोगों को मेरा रहना व तदकीरी बि आयातिल्लाह और अहकाम इलाही की नसीहत करना, कबुर अलैकुम, भारी मालूम होता है, यानी मेरा तुम लोगों के बीच में रहना और अल्लाह ताला के अहकाम की नसीहत करना, व तदकीरी बि आयातिल्लाह, अल्लाह ताला की आयात को याद दिलाना, कबुर अलैकुम, तुम लोगों पे गिरा गुजरता है, तुम लोगों पे भारी मालूम होता है, तो जान लो, फअलल्लाह ही तवक्कल तो, तुम ये मत सोचो कि मैं तुम्हारी रजा के लिए, तुम्हारे इत्मीनान के लिए, तुम्हारी सुख के लिए मैं अपने इस पेशे से बाज आ जाऊंगा, या फिर मैं तुम लोगों के बीच से निकल जाऊंगा, या तो फिर मैं तुम लोगों को अल्लाह ताला की आयात की तज़कीर नहीं करूंगा। ऐसा नहीं है, ये चीज जहन से निकाल दो। मुझे जो फरीजा दिया गया है दावत का, अल्लाह ताला के आयात की तज़कीर की, मैं उस फरीजे को अंजाम देता रहूंगा, मैं तुम्हारे दरमियान ही रहूंगा, चाहे तुम्हें गिरा गुजरे, चाहे तुम्हें भारी पड़े, और जिसके नतीजे में चाहो तुम मेरे खिलाफ सब बस्ता हो जाओ, तमाम के तमाम लोग कमरबस्ता हो जाओ, मुझे खौफ नहीं है। इसीलिए कहा फअलल्लाह तवक्कलतु, मैंने अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा किया है, मेरा भरोसा अल्लाह तबारक व तआला पर है, और मैं जानता हूं कि तुम किस खेत की मूली हो, तुम मुख्तसर सी जाने हो, मुख्तसर से नफ्स हो, चंद लोग हो तुम। अल्लाह ताला जो इतनी बड़ी कायनात का मालिक है, जब मैं उसके ऊपर भरोसा कर लिया, एतमाद कर लिया, तो तुम लोग मेरा कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते। फअजमिउ अमरकुम व शुरकाअकुम, लिहाजा तुम लोग अपनी तदबीर अपने शुरका के साथ पुख्ता कर लो। फअजमिउ अमरकुम, अजमिउ यहाँ पे इत्तेफाक के माने में नहीं है, जैसा कि उसूल फिक्र के दर्स में बतलाया गया था, अजमेउ यहाँ अजम मुसम्मम के माने में है। फअजमेउ अमरकुम, तुम लोग अपने मामले में पुख्ता इरादा कर लो, व शुरकाअकुम, अपने शरीकों को भी साथ ले लो, जिन लोगों को तुम अपना शरीक ठहराते हो उनको भी साथ ले लो, और बताते खुद तुम लोग अपने मामले में पुख्ता इरादा कर लो। किस मामले में? कुफ्र पे, तकदीब पे, मुझे झुटलाने पे, या मुझे अदाब से दो चार करने पे, मुझे अदियतों में मुबतला करने के लिए तुम लोग पुख्ता इरादा कर लो, ठीक है। ثم لا يكن امركم عليكم غمه, फिर तुम्हारी तदबीर तुम्हारी घुटन का बाइस ना बने, यानी ऐसा ना हो कि तुम ये कहो कि तदबीर हमने सही से नहीं किया था, हमने जो हीला इख्तियार किया था वो हीला थोड़ा कमजोर रह गया, जो तदबीर हमने इख्तियार किया था उस तदबीर में कुछ कमी थी। नहीं, फिर ये मत कहना। जितनी तुम तदबीरें कर सकते हो मेरे खिलाफ, मेरी दावत के खिलाफ, वो तदबीर तुम करो, और उस वो तुम्हारी तदबीर तुम्हारे घुटन का बाइस ना बने कि तुम्हें बाद में पछतावा हो कि हमने तदबीर सही से नहीं इख्तियार की। गुम्मा का मतलब होता है घुटन, गम का सबब, और गुम्मा का एक दूसरा माना होता है गोल मोल बात और पोशीदगी, यानी मेरे खिलाफ तुम्हारी तदबीर वाज़ह और गैर मशकूक होनी चाहिए। उसके बाद कहते हैं सुम्मक्दू इलैया, फिर मेरे साथ कर गुजरो। सुम्मक्दू इलैया, फिर मेरे हक में तुम लोग फैसला करो, अपना अपने तमाम शुरका को इकट्ठा करो, और शुरका के साथ मिल करके अजम मुसम्मम करो, हर किस्म के हीले बहाने और तदाबीर को इख्तियार करो बिल्कुल मुहकम अंदाज में, फिर मेरे हक में फैसला करो कि मुझे कत्ल करना है, मुझे मेरे समाज से निकालना है, मुझे किस अदियत में मुब्तला करना है। वाला तुम दिरून, और तुम लोग मुझे मोहलत भी ना दो।
तुम लोग मुझे मोहलत भी ना दो, तुम लोग ये जानते हो, अगर इस चीज को मानते हो कि मैं अल्लाह ताला का नाफरमान बंदा हूं, तो मैं तुम तमाम लोगों को दावत देता हूं कि मेरे खिलाफ एकजुट हो जाओ, मेरे खिलाफ कमर बस्ता हो जाओ, सब बस्ता हो जाओ। और सिर्फ तुम नहीं, तुम्हारे जितने शुरका हैं, जितने भी माबूद हैं, सबको मेरे खिलाफ कर लो। लेकिन जानते हो कि तुम अगर मेरे खिलाफ कर लोगे सारे लोगों को, और मुझे कत्ल करने पे आमादा हो जाओ, मुझे सजाएं देने पे आमादा हो जाओ, तो क्या मैं अपने मिशन से फिर जाऊंगा? नहीं। क्यों? फअलल्लाहि तवक्कलतु, क्योंकि मेरा भरोसा अल्लाह तबारक व तआला पे है। उसके बाद कहा फइन तवल्लैतुम, फिर भी अगर तुम एराज ही किए जाओ, फमा सअल्तुकुम मिन अजर, तो मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगूंगा। यानी कि जिसकी वजह से तुम ये तोहमत लगा सको कि दावाए नबुवत से इसका मकसद तो मालो दौलत को इकट्ठा करना है। इन अजरिया इल्ला अलल्लाह, मेरा मुआवजा तो सिर्फ अल्लाह ताला ही के जिम्मा है। वह उमिर तो, और मुझे हुक्म दिया गया है, अन अकूना मिनल मुस्लिमीन, कि मैं मुसलमानों में से रहूं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के इस कौल से यह भी मालूम हुआ कि तमाम अंबिया का दीन इस्लाम ही है, गरचे अंबिया के जो शराए हैं, शरीयत जो कवानीन हैं, उन कवानीन में इख्तलाफ हो, वो कवानीन मुतअद्दिद रहे हों, लेकिन बेसिकली तमाम अंबिया का दीन एक है, वो है इस्लाम। इसीलिए नूह अलैहिस्सलाम ने कहा वो उमिर तो अन अकूना मिनल मुस्लिमीन, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं इस्लाम का फॉलोअर बन करके रहूं, मुसलमानों में से रहूं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वलिकुल्लिन जअलना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा, हर एक नबी की शरीयत को हमने अलग अलग बनाया है, यानी जो कवानीन हैं उन कवानीन को ज़माने के एतबार से हमने बनाया है। लिहाजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के जो कवानीन हैं, जो जुज़ई कवानीन हैं, ज़िंदगी गुजारने के लिए, इस्लाह मुआशरा के लिए, अखलाक के लिए, खाने पीने के लिए, मुआशरती ज़िंदगी के लिए, वो कवानीन मुख्तलिफ हो सकते हैं मूसा अलैहिस्सलाम के दीन की कवानीन से, ईसा अलैहिस्सलाम के दीन की कवानीन से, लेकिन जो बेसिकली फंडा, जो बेसिकली दावती मिशन है, जो मरकज़ी नुक्ता है, जो मरकज़ी महवर है, वो है दीन इस्लाम। उसमें किसी चीज़ की कहीं पे कोई तदाद नहीं है, कहीं पे कोई इख्तलाफ नहीं है। तो नूह अलैहिस्सलाम ने वादे कर दिया कि देखो तुम सारे लोग मेरे खिलाफ इकट्ठा हो जाओ, उसके बावजूद मुझे अगर देखते हो कि मैं तुम लोगों से कोई मुआवजा चाहता हूँ, तो चलो ठीक है, मुझे मालो दौलत की चाहत थी, तुम लोगों ने मुझे मुआवजा पेश कर दिया, मैंने मान लो दौलत ले लिया, लेकिन मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं चाहता हूँ, उसके बदले भी मैं तुमसे कुछ मुआवजा नहीं चाहता हूँ, मेरा मुआवजा तो अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर है, मैं अल्लाह तआला से उसका बदला चाहता हूँ, उसके बावजूद भी तुम लोग एराज करो मेरी दावत से, मैं सीना तान करके खड़ा हूँ, तुम लोग मेरे मद्दे मुकाबिल हो, अपने सारे शुरका के साथ अज़्म मुसम्मम कर लियो मुझे मारने पर, मेरी दावत को नीस्तो नाबूद करने पर, तो आ जाओ मेरी दावत को नीस्तो नाबूद करो। अगर उसके बावजूद भी तुम देखते हो कि मैं ज़र्रा बराबर अपने दावती मिशन से नहीं हट रहा हूँ, तो तुम्हें फिर मेरी दावत से एराज करने का हक़ नहीं हासिल है। क्यों? क्योंकि जान लो उस वक्त कि मैं अपनी दावत में मुखलिस हूँ, मुझे किसी मालो दौलत की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला कहते हैं फकद्दबू, उसके बावजूद नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने उनकी तकदीब की, फनज्जैनाहू, नतीजा क्या हुआ जब तकदीब किया, यानी नूह अलैहिस्सलाम ने, नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने तमाम तरवाद व नसीहत के बावजूद झुठलाने का रास्ता नहीं छोड़ा। चुनांचा अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उन पर ईमान लाने वालों को एक कश्ती में बिठाकर बचा लिया, और बाकी सब को, हत्ता कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के उस काफिर बेटे को भी गरकाब कर दिया। ये उनका अंजाम हुआ, वही अंजाम अल्लाह ताला बतला रहे हैं। फकद्दबूहु, उन लोगों ने उसके बावजूद नूह अलैहिस्सलाम की तकदीब की, फनज्जैनाहू, नूह अलैहिस्सलाम को हमने नजात दिया अपनी अज़ाब से, वमन मअहू फिल फुल्की, और जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ ईमान लाए थे, जो कश्ती में मौजूद थे, उनको हमने अज़ाब से नजात दिया, वजअल्लाहुम खलाइफा, और उनको हमने जानशीन बना दिया। पूरी
उम्मत को, पूरी इंसानियत को हमने तबाह बर्बाद कर दिया। जितने सारे लोग नूह अलैहिस्सलाम की दावत पे लब्बैक नहीं कहते, सारे लोगों को हमने तबाह बर्बाद कर दिया, और उनका जानशीन बनाया उन लोगों को जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ, नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में बहालत ईमान मौजूद थे। وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, और जिन लोगों ने हमारी आयतों की तकदीब की थी हमने उनको गरकाब कर दिया, पानी में डुबो दिया। فَانظُرْ, आप देखिए, كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنظَرِينَ, तो जिनको डराया गया है उनका अंजाम क्या है। तो यही अंजाम तुम्हारे साथ भी होगा अहले मक्का, अहले कुफर, तुम अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकदीब करते हो तो जान लो कि अल्लाह ताला तुमको कभी बख्शेगा नहीं, तुम कभी कामयाब नहीं हो सकते। उसकी नज़ीर नूह अलैहिस्सलाम की कौम सामने मौजूद है कि नूह अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले, उनके फॉलोअर्स को अल्लाह ताला ने बचा लिया, और जिन लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम के साथ सरकशी की थी, नूह अलैहिस्सलाम की दावत के साथ सरकशी की थी, अल्लाह ताला ने उनको कैसे गरकाब किया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।